दीन अहमद के चांद तारे, ये इल्म ईमान के मीनारे, बचा के मिल्लत को झेलते हैं खुद अपने सीने पे जख्म सारे। इन्हीं की कुर्बानियों के बदले में रब ने गुलशन के हैं सवारे। ये बरगोबर और फूल कलियां, हसीन दिलकश सभी नजारे। मेरे सिपाही जो सरहदों पे बहादुरी से डटे हुए हैं, अजीज तर है।